दिस इज शेफ लता टंडन और आज मैं आई हूँ आमों के बीच. यस, सो दिस इज रॉ मैंगो सीरीज ऑफ शेफ लता टंडन और मैं बनाने जा रही हूँ एक सब्जी जो कि बहुत ही ज़्यादा तीखी होने वाली है क्योंकि उसमें रॉ मैंगो के साथ यूज होंगी ग्रीन चिलीज, इक्वल अमाउंट, जितना आम उतनी ग्रीन चिलीज. तो लेट्स डू इट और हिम्मत हो तो इस सब्जी को खा के दिखाना. So let's begin with our raw mango की सब्जी. अब इसमें 1 कप रॉ मैंगो है और आधा कप ग्रीन चिली कटी हुई. तो लेट्स बिगिन विद दिस. हमने फ्राई पैन गरम कर लिया है एंड वी आर एडिंग मस्टर्ड ऑयल टू इट. मस्टर्ड ऑयल थोड़ा गरम हो गया है और अब हम इसमें 5 स्पाइसेस डालेंगे. हींग, सौंफ, जीरा, करेल या अनियन सीड्स, राई. और ये थोड़ी देर क्रैकल होंगे. तो मैंने कुछ देर इस ऑयल में इन स्पाइसेस को पका लिया है और हमारी राई जब क्रैकल करने लगे तो हम इसमें ऐड करेंगे अपने कट रॉ मैंगोज एंड कट ग्रीन चिलीज. और इसको हम प्रॉपर मिक्स कर लेंगे. थोड़ी देर कुक करने के बाद हम इसमें अपने ड्राई स्पाइसेस डालेंगे. सॉल्ट, रेड चिली कलर वाली, टर्मरिक और सूखा धनिया. एंड दैट्स इट. हमारी सब्जी 5-7 मिनट कुक होगी लो मीडियम पे. और अगेन हमने ऑल द स्पाइसेस इसमें मिक्स कर लिए हैं और हम इसको थोड़ी देर के लिए 5 मिनट के लिए लो हीट पे ढक के रख देंगे एंड देन योर सब्जी विल बी रेडी. अब इस डिश को कुक होते होते 5 मिनट हो गए हैं. इसको ओपन करके देखते हैं. मैंगोज प्रॉपरली कुक हो गए हैं एंड दैट्स इट. हमारी रॉ मैंगो ग्रीन चिलीज की ये सब्जी बिल्कुल रेडी है. इसको आप एंजॉय कर सकते हैं दाल चावल के साथ या फिर पतले फुल्कों के साथ.